गायत्री परिवार की ओर से अश्वमेध महायज्ञ होने जा रहा है, जिसमें सारे देश विदेश के लोग एकत्रित होने जा रहे हैं। श्रद्धेय डॉक्टर साहब से प्रार्थना है कि हम सबका मार्गदर्शन करने की कृपा करें। Kindly be seated with your folded hands, अपने दोनों हाथ गोद में रख लें। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुरेव महेश्वर गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः तस्मै श्रीगुरुवे नमः। रेस्पेक्टेड बालकृष्णन जी, हुम आई नो सिंस लास्ट अबाउट 24 इयर्स, वी मेट इन गुवाहाटी एंड देन वी मेट हियर। So we have been meeting 4 or 5 times here and then 3 or 4 times in the Shanti Kunj. He has immense love for me and for Gayatri Parivar. So I appreciate that love and that affection which he has for all of us. I appreciate his dedication to the cause and the way they have given us everything here, and we are utilizing all facilities for the performance of the Ashwamedh Mahayagya. This is all because of the services provided by our Balkrishnanji, and then Hanumantrao ji gave me company in the morning to the temple and to the rock memorial, and due to him only I could see rock memorial very closely. This was a very important trip, and I'll remember Hanumant Rao ji. I'll ask you to clap for Hanumant Rao ji. He's seated in the front. I know I am very much closely in touch with Vivekananda Kendra, so I know that all the sevavratis, all the jivanvratis, they don't want any clap. They want the work to be done of Bharat Mata, and they are devoted to the country, they are devoted to the Indian culture, they are devoted to this immortal Sanatan Dharma. That is, it should prevail. And they believe perhaps that Gayatri Parivar is doing that work. That's why they are helping us out. This Ashwamedh Mahayagya is going to be 42nd Ashwamedh Mahayagya in the land of this, our earth, because we did it about 34 we have done in India, and 33 we have done in India, 9 we have done outside India. We have done in New Zealand, we have done in 2 in Brisbane and Sydney in Australia, 2-3 in USA, New Jersey, Los Angeles and Chicago, then 1 in Canada, 2 in Canada, that is Toronto and Montreal, and then 1 is UK, that is Leicester, and then 1 in South Africa, that was the Johannesburg. So it's a very long journey. We have been performing and we have been finding the results are very good. The yagya itself denotes one thing. Yagya ka simple matlab hai, paramarth ke liye kiya gaya satkarma. So whatever you do for benefit to others is yagya. Whether you use agni or not, but that is yagya. आपने स्कूल खोला, ये भी यज्ञ है। आपने नेत्रदान का संकल्प पत्र भरा, वो भी यज्ञ है। आपने सेवा की, ये भी यज्ञ है, सेवा यज्ञ। सो जो भी कुछ आप अपने लिए करते हैं, अपने लिए नहीं करते, औरों के लिए करते हैं, वो यज्ञ है। यज्ञ के बिना ये धरती नहीं चल सकती। आई हैव बीन टेलिंग सिंस लास्ट 2-3 डेज कॉन्स्टेंटली दैट वॉट वी आर डूइंग इन अवर कल्चर इज दैट वी आर रिस्पेक्टिंग अवर पेरेंट्स। Our parents are 2, Gayatri, Adyashakti, Gayatri, and Yajna. Mother and father, they are 2. And if we worship these 2 parents, then there will be no problem any time.
Unfortunately, we are passing through a critical phase in which there is a loss of human values, the lack of faith in the people, in the morality, and that's why we are finding so many cases of Nari Durachar, the female feticide, the bigger cities, more and more bigger cities, more and more bigger crimes. And these crimes are increasing in number. There is no tolerance in the people. They do not consider Sanatan Dharma as a Shashwat Dharma. They consider that we are also important in this country, so we should be given importance. And then politicians, they give importance to them. That's why we find a lot of resurgence of the Muslim terrorism. Christian, I will call it terrorism, because ultimately they people are also trying to, I learned yesterday that they tried to burn a temple over there in the just north of Kanyakumari. This means that they don't tolerate us. They should tolerate us, because we have given them place to stay. Spices, cardamom, black pepper, that invited the people of Britain and Portugal and other countries to our country. Masale ki khoj mein ye log aaye the, aur aane ke baad yahan inhone apni company banayi. Mumbai Fort में इन्होंने अपना ऑफिस बनाया, नाम रखा ईस्ट इंडिया कंपनी, आज से 300 साल पहले. और वो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसको जगह नहीं मिल रही थी कहीं, बट देर वॉज वन काइंड जेस्चर ऑन वन पार्ट ऑफ वन डॉक्टर विच आई स्टोरी आई रिमेंबर. शाहजहां डॉटर जहानारा वॉज बींग ट्रीटेड, शाहजहां की बेटी जहानारा को ट्रीटमेंट मिल रहा था इंग्लिश डॉक्टर का, एक ब्रिटिश डॉक्टर का. And he cured her because the modern medicines were available with us, with her, him. और वो ठीक कर दिया तो बोले तुम क्या चाहते हो, जो चाहो ले लो. Money, if you want, I'll give you money. If you want land here, I'll give you land. Whatever you want, you can take it. But what he asked was that kindly make for our company, East India Company, the octroi free. No fee for any shipping and other things, and place wherever they want, they can make their office. ये जो शाहजहां से उसने मांगा, उसकी वजह से क्या हुआ कि 300 साल तक हम गुलाम रहे. देखिए, पहले मुगल के गुलाम रहे, फिर ब्रिटिश गुलाम रहे. ये गुलामी इज ए मनस्थिति, इज ए मेंटल कंडीशन. स्लेवरी इज नॉट फिजिकल, इट इज मेंटल. एंड गुलामी में हम लोगों ने दिन बिता दिए. हम लोगों का इतना बड़ा दिल, उसकी वजह से सब आते चले गए. Whosoever wanted, he came. And they all settled here. Go to Saudi Arabia and do their yagya. Say yagya, jai Gayatri Mata ki jai. You won't be able to speak at all. Your hands will be cut. You will be put in the prison. Saudi Arabia में आप कुछ नहीं बोल सकते. Kuwait में आप कुछ नहीं बोल सकते. आप Abu Dhabi में नहीं बोल सकते. आप वहाँ नहीं बोल सकते, दुबई में भी नहीं बोल सकते. आपको अपने घर में करना है वो कर लीजिए, पर आप बाहर नहीं कर सकते. हमारा देश कितना टॉलरेंट है, देश कितना सहन करता है कि हम सारे के सारे लोगों को मौका देते हैं. आप आइए हमारे यहाँ, आइए बैठिए. तो ये जो वहाँ से चालू हुआ था मसाले का इम्पोर्ट, उसके बाद फिर ईस्ट इंडिया कंपनी, देन दे टुक होल्ड ऑफ द मुगल नवाब्स हु वर लग्जूरियस, हु वर वेरी मच इन्वॉल्व इन द लग्जरी. उन लोगों को इन्वॉल्व करके, उन्होंने उनको खूब सारे भेंट दे करके, एंड देन दे फॉट विद देम द आर्मी एंड अदर थिंग्स. दे वर ओनली फ्यू पर्सन्स, 10-12 लाख लोग होंगे, और उन्होंने लड़के पूरा ये हमारा देश जीत लिया और हम लोग गुलाम हो गए. तो ये जो हमारा देश है, भारतवर्ष है, इस भारतवर्ष की संस्कृति को सबसे ज़्यादा डैमेज किसी ने किया है तो लॉर्ड मैकाले ने किया है. 1835 वॉज द टाइम वेन ही presented a bill in the British Parliament ki if you want to destroy India, you cannot destroy it by any means. You can destroy it by destructing the educational network and the culture of that country, and that can be done only by changing the education ko change karo, shiksha ko badlo, aur shiksha ko badlo aur wahan ki moral values badal do puri ki puri. नारी के प्रति स्वाभिमान, नारी के प्रति सम्मान, खुद का स्वाभिमान सब भूल जाएंगे वो लोग. आई कैन सी दैट 1947 वॉज ए वेरी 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 इंपॉर्टेंट पीरियड
1947 एक ऐसा समय था जब हम लोग अपने देश को आज़ाद, पूरी तरह से आज़ाद घोषित करके अपनी भाषा, अपना संविधान, सब कुछ हम अपना घोषित कर सकते थे. बट अनफॉर्चुनेटली द लीडर्स वेर नॉट देयर, द लीडर्स वेर एनस्लेव्ड बाय द मेंटल कंडीशन ऑफ द ब्रिटिश. हाउ दिस इज हाउ दे टुक होल्ड ऑफ द दैट टाइम प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर. एंड आई थिंक द वे फ्रॉम 1947 टू 2015 वी हैव प्रोग्रेस्ड. हमारी जो प्रोग्रेस हुई है, हमारे जो अभी उन्नति हुई है, उसमें अवनति ज़्यादा हुई है मॉरल वैल्यूज़ की. एंड देखते देखते हम लोग इस अवस्था में आ गए कि हम अपने ही आराध्य को भूल गए, अपने ही देवी देवताओं को भूल गए. हमारे आराध्य हैं गायत्री और यज्ञ. गायत्री यानी सद्ज्ञान, यज्ञ यानी सत्कर्म. प्योर नॉलेज इज गायत्री और प्योर एक्शन इज कर्म, यज्ञ. दोनों को अगर बैलेंस्ड वे में समझना हो तो सबसे बढ़िया तरह सद्ज्ञान सत्कर्म. सद्ज्ञान और सत्कर्म, गुरुदेव ने वाक्य लिखा है, ईश्वर के दिए हुए दो ऐसे पंख हैं जिनके सहारे स्वर्ग तक उड़ा जा सकता है. दिस इज व्हाट अवर माय गुरुदेव हैज रिटन. सद्ज्ञान और सत्कर्म, गायत्री और यज्ञ, ये दोनों हमारे जीवन का एक एक कण कण में घुसे हुए. गायत्री मीन्स वन विच प्रिजर्व्स द लाइफ इज गायत्री. गयान त्रायते सा गायत्री. गय मीन्स प्राण, त्रायते मीन्स वन विच प्रिजर्व्स. गयान त्रायते सा गायत्री, वो गायत्री है जो प्राणों की रक्षा करती है. हु वोंट माइंड, हु वोंट वॉन्ट दैट आई शुड प्रिजर्व माई लाइफ, आई शुड प्रिजर्व माई लाइफ. वन यू वंस यूर विल टू लिव लाइफ गोज, यू डाई और यू बिकम ए सीरियस पेशेंट और यू बिकम एलिंग एंड देन यू गो टू हॉस्पिटल. अल्टीमेटली यू लूज द विल टू लिव एंड यू लूज योर लाइफ. सिमिलरली गायत्री इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेनी एट्रीब्यूट्स टू योर लाइफ. गायत्री हमारे जीवन में बहुत सारे लाभों के लिए जरूरी है. गायत्री हमें अमृत देती है, गायत्री पारस देती है, गायत्री कल्पवृक्ष देती है. अमृत मीन्स नेक्टर. अमृत इज समथिंग विच गिव्स यू इटर्नल फाउंटेन ऑफ यूथ. आपको जवानी का अनंत स्रोत देती है. बीमार नहीं होंगे कभी, कभी होंगे भी तो कोई दिक्कत नहीं है. तकलीफ सबको होती है, एजिंग सबके साथ होती है, बट एजिंग विद ग्रेस. और एजिंग विद ग्रेस उसमें यू विल बी एबल टू वॉक ऑल्सो, यू विल बी एबल टू डू ऑल द वर्क ऑल्सो. बट थोड़ा थोड़ा एज के साथ साथ प्रॉब्लम्स आएंगी, कोई बात नहीं, बट लिव विथ हैप्पीनेस. देवी देवता, हमारे देवता जितने भी हैं, दे आर ऑल यंग. नॉट ए सिंगल देवता इज ओल्ड एक्सेप्ट ब्रह्मा एंड विश्वकर्मा. दे आर परहैप्स टायर्ड बिकॉज ऑफ मेकिंग द वर्ल्ड, होल वर्ल्ड. दे आर परहैप्स वी कॉल देम दादाजी, दैट्स वाई दे आर ओल्ड. बट इफ यू कॉल राम एंड कृष्ण एंड इफ यू कॉल हनुमान एंड एनीथिंग एनीबडी ओल्ड, नोबडी इज ओल्ड. दे आर ऑल यंग. यंग मीन्स ए यंग इज ए मेंटेलिटी. Swami Vivekananda was young till the age of 40 years. His guru was ill, was well, healthy at till the age of 55. What we are seeing at this particular moment is illness has entered our mind, and this illness is lethargy, laziness, and lot of vices in which we are involved. हमारे जीवन में आलस्य आ गया, दुष्कर्म आ गए. हमारे जीवन में कई प्रकार की ऐसी बातें आ गई जिससे कि हम थक जाते हैं, जल्दी थक जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, और इसकी वजह से आदमी के जीवन का अमृत समाप्त हो गया. ऐसा कहते हैं कि रावण के नाभि में अमृत था. बालकृष्ण जी, दिस इज रूट ट्रू ना. देयर वाज इन द अमलाइकस ऑफ द रावण देयर वाज अमृत. अनलेस एंड अंटिल दैट अमृत कुड बी ड्राइड बाय द बाण ऑफ द राम, राम का बाण जब तक लग के वो अमृत को नहीं सुखाएगा तब तक, तो धौम्य ऋषि धौम्य ने उनको ट्रेन किया था भगवान राम को कि इसको कैसे सुखाना. सुखाया, उसके बाद उसकी जीवनी शक्ति चली गई और उसके बाद वो मार दिया गया. दिस इज व्हाट इज द स्टोरी ऑफ अमृत. नेक्स्ट इज पारस. पारस मीन्स इफ यू टच द पारस टू द लोहखंड, टू द आयरन, इट बिकम्स गोल्ड. व्हाट इज गोल्ड? गोल्ड इज द क्वालिटीज. गोल्ड इज द गोल्डन पीपल. You make them, you touch Gayatri to the people, people will become golden, precious, very, very precious. And this is what is the beauty of Gayatri, that it makes you precious, it makes you full of good qualities. Last is Kalpvraksh. Kalpvraksh means fulfilling the desires. All the desires are fulfilled by sitting
under the shadow of Kalpvraksh. All due desires, not every desire. Har ichcha puri nahi hoti. इच्छा वही पूरी होती है जो भगवान के अनुशासन में आती है, भगवान के डिसिप्लिन में आती है. तो ये जो गायत्री है, ये हमारी मूल आदि शक्ति है. इसी गायत्री में सारी देवियां समाई हुई हैं, सारी देवियां. और देवी शक्तियां जितनी भी हैं, देवी भागवत आप पढ़ लें, शारदा तिलक पढ़ लें, और आप अगर तंत्र महाविज्ञान पढ़ लें, तो हर उसमें हर एक में ये आता है, गायत्री का वैदिक स्वरूप, तैंत्रिक तांत्रिक स्वरूप. एंड द वे गायत्री हैज़ बिन टेकन बाय माई गुरु and by it has been spread all over. I give credit to two yagyas, Tirupati and Madurai, that we could enter into Tamil Nadu and we could enter into the south. And that was the two, these were the two events, and third was the Bangalore. These three yagyas led us to spread the message of Gayatri. Gayatri is very precious, very valuable. That's why our people preserved it. But this doesn't mean that it should not be given to everybody. It should be given to everybody so that they all become good beings, they all become good persons. So Gayatri is one. Yagya is another part. Yagya means, jaisa maine Hindi mein bola, dan, par dan, dena, kuch dena. Lord Krishna says in Gita that you should not eat till you give something to somebody. You should give it to deities, all Devi Devatas. They should be given first. You should not eat first. Vinoba used to take the chapatis from mother and give it to a boy outside who was a beggar. Vinoba asked, Ma, tu mujhe roti deti hai, ghee wali deti hai, usko dene ke liye, aur mujhe rukhi roti deti hai. उसको घी वाली रोटी क्यों देती है तू, मुझे रूखी रोटी क्यों देती है? बोले बेटा, देने से बड़ा कोई पुण्य नहीं होता. मैं तेरे हाथ से इसलिए दिलवाती हूँ, आई आस्क यू टू गिव इट सो दैट यू लर्न द आर्ट ऑफ गिविंग, द आर्ट ऑफ गिविंग. देने का गुण सीख जाओगे तो फिर कभी दुनिया में कभी कमी नहीं. आई थिंक विनोबा डिड द सेम थिंग द होल लाइफ. ही डोनेट आस्क पीपल टू डोनेट लैंड एंड दिस इज हाउ द भूदान यज्ञ स्टार्टेड. यज्ञ इज मेंशन इन गीता एज तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म नित्यम यज्ञ प्रतिष्ठितम. दैट ब्रह्म सर्वगतम एक्सटेंडेड इन द होल ईच एंड एवरी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड इज एस्टेब्लिश्ड इन यज्ञ. दैट परमात्मा इज देयर इन द फॉर्म ऑफ यज्ञ. सो हूसोएवर डज यज्ञ ही डज ए वर्कशॉप ऑफ पर्सनैलिटी मेकिंग. सो वॉट वी आर डूइंग हियर इज अ यज्ञ प्रोसेस. यज्ञ इज भैषजी यज्ञ ऑल्सो, मेडिसिनल प्लांट्स. यज्ञ में भी यूअर बलिवैश्वी यज्ञ, टेक टू थ्री फोर पार्टिकल्स ऑफ योर राइस, वन और टू पार्ट्स ऑफ योर चपाती, एंड जस्ट पुट इट ऑन द बर्निंग कोल. दैट इज बलिवैश्वी यज्ञ. थ्री फोर आहुतिस एंड गायत्री मंत्र और एनी मंत्र. प्रजापतये स्वाहा प्रजापतये दम नमः, इंद्राय स्वाहा इंदम इंद्राय दम नमः. दिस इज अग्निहोत्र. अग्निहोत्र, भैषजी यज्ञ, ज्ञान यज्ञ, प्राण यज्ञ, ध्यान यज्ञ, जप यज्ञ, दीज आर ऑल द वेराइटीज ऑफ यज्ञ. टुडे व्हाट वी डिड इन द मॉर्निंग वॉज ध्यान यज्ञ. ध्यानेन आत्मनि पश्यन्ति कश्चित् आत्मने आत्मनः. 13th चैप्टर लॉर्ड कृष्णा सेज, ध्यान के समय लोग बाग अपने अंदर उस परमात्मा की ज्योति का भी दर्शन करते हैं. यहाँ मौजूद है, उसको दर्शन करते हैं. ध्यानेन आत्मनि पश्यन्ति. कुछ लोग जो सिद्ध हो जाते हैं, ध्यान सिद्ध हो जाते हैं. तो हम लोगों को ये समझना चाहिए कि हमारे पास कितनी वेल्थ है. वेल्थ ऑफ अवर होल कल्चरल बुक्स, फॉर एग्जांपल द वेदास, द उपनिषद, द ब्राह्मण, द आरण्यक एंड द एसेंस ऑफ ऑल द गीता. गीता इज द एसेंस ऑफ ऑल एंड गीता इज द बेस्ट बुक टू लर्न आर्ट ऑफ लिविंग, आर्ट ऑफ हाउ टू लर्न राइटली. जीवन कैसे जीना, जीवन रोजमर्रा के जीवन में कैसे जीना, ये सारा के सारा गीता सिखाती है. आप गीता यज्ञ करना सिखाती है. थर्ड एंड फोर्थ चैप्टर यज्ञ के बारे में. गीता में कहीं कुंडली का वर्णन नहीं है, कुंडलिनी का वर्णन नहीं है. गीता में कहीं षट चक्रों का वर्णन नहीं है. गीता में एक ही चीज़ है, अच्छा कर्म करो, अच्छा कर्म करो, यज्ञ कर्म करो, यज्ञ के निमित्त कर्म करो. यज्ञ के निमित्त मतलब दे के भूल जाओ कि तुमने
तुमने जो दिया था वो किसी को एहसान में नहीं रखना, उसको दे के भूल जाना, देखी कर दरिया में डाल, वो वाली जो फिलॉसफी है वो यज्ञ की है। भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं जो दिए बिना खाता है वो चोर है, स्तेन एव सह, वो चोर है। रुधिर प्रतिग्धान, उसको जो है उसको रक्त में सने हुए भोग के भोजन खाने खाने को मिलेंगे, नरक की यातना उसको झेलनी पड़ेगी। ये यज्ञ के न करने का परिणाम, इसलिए हमें यज्ञ रोज करना चाहिए। छोटा सा ही यज्ञ सही, प्राण यज्ञ, जप यज्ञ, ध्यान यज्ञ, एनी यज्ञ, बलि वैश्व यज्ञ जो मैंने आपको बताया, मेरी माँ करती थी बचपन में, माय मदर यूज्ड टू डू इट एंड आई लर्नड फ्रॉम हर द कंसेप्ट ऑफ यज्ञ। देन आई लर्नड व्हेन आई बिकेम ए मेडिकल डॉक्टर, द वे यू सर्व अदर्स इज ऑल्सो यज्ञ। द वे आई यूज टू डू ड्रेसिंग ऑफ ए बर्न पेशेंट फॉर 4 to 5 hours इन ए मॉस्किटो नेट, अंदर घुस के मैं सेवा करता था उसकी, तो मेरे को बाद में निकलने के बाद फिर माई डॉक्टर यूज टू से वॉट डू यू गेट, तुमको क्या मिला? मैंने कहा जो अंदर का आनंद है वो मिला, सबसे बड़ी चीज़ अंदर का आनंद, सुख मिला, उस पेशेंट को रिलीफ मिला और मुझे अंदर का आनंद मिला सेवा करने का। मैं चाहता तो मना भी कर सकता था कि कोई और कर देगा, बट आई डिड इट। दिस इज़ वॉट इज़ दी बेसिकली द ब्यूटी ऑफ दिस वर्ल्ड इन इंडिया, वी हैव गॉट गायत्री एंड यज्ञ। यज्ञों का राजा अश्वमेध यज्ञ है, अश्वमेध यज्ञ इज द राजा नाम, सर्वयज्ञस्य राजा नाम अश्वमेध, सारे के सारे राष्ट्र, राष्ट्रम वे अश्वमेध, राष्ट्र को संगठित करना अश्वमेध है, राष्ट्र को एक करना टूट रहा है, अभी राष्ट्र टूट रहा है जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं, दीज आर ऑल ब्रेकिंग द कंट्रीज इंटीग्रिटी। What we need is, हमको क्या जरूरत है, किस बात की जरूरत है, हमको इन सब चीज़ों को एक करने के लिए एक अवेयरनेस कैंपेन शुरू करना पड़ेगा। Our organization is very competent, very energetic, with a powerful number of 500,000 youth we have got. Next year युवा क्रांति वर्ष घोषित किया हमने, and the best युवा role model we could have is Swami Vivekananda. तो स्वामी विवेकानंद का तपस्थली, स्वामी विवेकानंद का जो रियलाइजेशन हुआ, सेल्फ रियलाइजेशन हुआ, वो इस केव पे हुआ, इस रॉक पे हुआ, और इस रॉक में, रॉक पे बैठकर ही मेडिटेटेड, ही कंटेम्पलेटेड एंड ही थॉट अबाउट द टू बॉर्डर्स ऑफ द कंट्री, द लेफ्ट एंड राइट, एंड ही सॉ दैट द वाटर इज बीइंग नर्चर्ड ऑन द लोटस फीट ऑफ द भारत माता। आई थिंक यू मस्ट बी ऑल नोइंग, आप सबको मालूम होगा, श्री अरविंद ने लिखा है कि मेरी इमेजिनेशन जब है मैं पागल हूँ, तो मैं पागल हूँ तो मेरे तीन पागलपन है, उसमें एक पागलपन ये है कि सबसे सुंदर अगर कोई धरती पर कोई है तो वो भारत माता है। भारत माता का मैं जब इमेजिनेशन करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि उसके माथे पे एक नग से चढ़ा हुआ हिमालय है, हिमालय हमारे देश की शान है, उसके दोनों कंधे हैं, एक कंधा पंजाब है तो एक कंधा असम है, और उस पंजाब से और असम से दो राशि राशि केशों की राशि जाती है, वो केशों की राशि जो जाती है वो जाती है अफगानिस्तान तक और एक जाती है बर्मा तक। मैं चाहता हूँ ये इंटीग्रेटेड भारत ऐसा ही बना रहे, और इस इंटीग्रेटेड भारत की जो गायत्री, जो भारत माता है उसके दो स्तन हैं, जो विंध्याचल है, उसका जो यज्ञ पवित्र है वो नर्मदा नदी है, और उसके हृदय पे ऊपर जो माला मंगलसूत्र है वो गंगा नदी है, उसके जो कमर में जो करगनी है वो हमारी गंगा कृष्णा कावेरी हैं, और सतपुड़ा हमारे उसके तटीय क्षेत्र का हिस्सा है। सी द इमेजिनेशन ऑफ श्री अरविंद, उनका जो इमेजिनेशन है कितना बढ़िया है, उन्हें दोनों पाँव को पखारता है समुद्र, ये ऐसा देश विश्व में कहीं नहीं है, ऐसा देश विश्व में कहीं नहीं है जिसके दोनों पाँव को समुद्र पखारता हो, समुद्र उसको धोता हो, समुद्र उसको वॉश करता हो, एवरी मिनट, एवरी मोमेंट, एवरी सेकंड। द ड्रीम विच आई सॉ लास्ट नाइट इन माय स्लीप वाज सी, ओशन वॉशिंग द फीट ऑफ भारत माता। दिस इज व्हाट इज द माय विजन, दैट दिस इज गोइंग टू हैपन अगेन, इट इज़ वॉशिंग, धो तो रहा है, साफ तो कर रहा है, परंतु अभी ये वाइब्रेशन्स अभी नहीं पहुँचे हैं पूरे विश्व में, पूरे भारत में, और हमको भारत में वाइब्रेशन पहुँचाने के लिए इस अश्वमेध यज्ञ के माध्यम से वी शुड स्प्रेड
द वाइब्रेशंस इन द होल कंट्री, पूरे भारत में हमको पहचाना चाहिए। और मैं सोचता हूँ इसकी वजह से, इस अश्वमेध यज्ञ की वजह से जो आहुतियाँ डाली जाएंगी, स्पेशल आहुतियाँ, स्पेसिफिक आहुतीज विच विल बी पुट इन दी वेरियस वेराइटीज ऑफ द कुंड मंडप सिद्धि, देर इज ए बुक, द कुंड एंड मंडप दे प्ले ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द यज्ञ प्रोसेस। आई थिंक दिस पर्टिकुलर कैंपस वुड हैव बीन द बेस्ट प्लेस विच हैज़ बीन सेलेक्टेड बाय अस एंड विच हैज़ बीन गिवन बाय यू, ऑल ऑफ यू। आपने हमें जो दिया उसके अलावा इससे बेहतर जगह कोई नहीं हो सकती थी। हम कुंडों की संख्या और भी कम कर देते पर ये जगह जरूर लेते आपसे मांग करके। कुंड की संख्या हमारी 151 है, आराम से एडजस्ट हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर हम लोग चाहते हैं कि 4 दिन 5 दिन यहाँ पर पूरे देश की मनीषा आए। आई एम इन्वाइटिंग वेरियस स्पिरिचुअल लीडर्स, आई एम इन्वाइटिंग वेरियस पर्सन्स हु आर थिंकर्स ऑफ दिस कंट्री एंड हु कैन हेल्प अस आउट इन कमिंग आउट ऑफ द मोमेंट ऑफ क्राइसिस। हम लोग वी आर पासिंग थ्रू ग्रेट मोमेंट्स ऑफ चेंज। 2015 टू 2025, 10 ईयर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। 10 साल बहुत खास, बहुत खास। इन 10 सालों में बहुत चेंजेस आने वाले हैं पूरे देश में, पूरे विश्व में। और इस चेंज को स्पिरिचुअलिटी करेंगी, नोबडी एल्स कैन डू इट। सो आई फील बिलीव एंड आई हैव ए स्ट्रॉन्ग नोशन that definitely this Ashwamedh Yagya is going to play important role at the beginning of the 2016. I convey my heartiest thanks to the Vivekanand Kendra Society, Vivekanand Kendra, and the way all of you have come up with open hands and you have given us a warming hug. Aapne hame pyar bhara alingan diya hai aur hame aapne ये कहा है कि आप यहाँ करिए। जो लोग आएंगे, आई बिलीव सो दैट अराउंड 40,000 to 50,000 पर्सन्स विल बी एबल टू कम हियर। ज़्यादा से ज़्यादा होंगे तो 1,00,000 होंगे, परंतु जो विजिटर्स होंगे, जो फ्लोटिंग टाउनशिप होगी, वो करीब 1,00,000 लोगों की होगी, जो आती रहेगी जाती रहेगी। विल बी एबल टू मैनेज दम। हमने बड़े बड़े यज्ञ मैनेज किए हैं जिसमें 20-20 लाख लोगों को हमने मैनेज किया है, कोई दिक्कत नहीं। बट द प्लेस हैज़ लिमिटेड वैल्यू, limited area, so we will not be able to entertain all, but whom we invite, they will come here. This is a very distant place, it's a tourist place also, picturesque also, historical also, and full of vibrations also. It gives temptation to anybody to come. Kisi ko bhi ek aakarshan milta hai aane ka, to wo aane ki koshish bhi karenge, to permission hum yahan se denge, tabhi aayenge wo log. Aur jo aayenge, wo sadhana karke aayenge, मंत्र लेखन करके आएंगे। मुझे उम्मीद है कि ये यज्ञ बहुत सफल होगा और आपका और हमारा मिलन, हम दोनों मिलकर के जो काम कर रहे हैं, ये बहुत सार्थक सिद्ध होगा। खूब खूब मंगल कामनाएं हमारे साथ देने वाले लोगों का, नागर कोयल, त्रिवेंद्रम, मारथंड और आसपास के लोग, और प्लस हैं, हाँ बोल दिए नागर कोयल बोल, और कन्याकुमारी एरिया, ये वाला प्लस द होल साउथ, राइट फ्रॉम तिरुपुर, कोयम्बटूर टू चेन्नई टू कालीकट टू कोची टू एवरीवेयर विच आई कैन रिमेंबर, ऑल ऑफ देम हैव हेल्प्ड अस आउट लाइक एनीथिंग। एंड वी बिलीव दैट पीपल फ्रॉम नॉर्थ विल कम, अराउंड मोर देन 10,000 to 15,000 पर्सन फ्रॉम नॉर्थ इंडिया विल कम फॉर दिस पर्टिकुलर यज्ञ। दिस इज पर्टिकुलरली जनवरी एंड इज ए वेरी कोल्ड पीरियड फॉर नॉर्थ इंडिया, so they will find a relief here, but because of the children studying, they won't be able to spare time during that time. So we have no worry of any crowd happening here. The crowd will be very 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 disciplined, and the whosoever comes, only the workers will come, devoted workers will come. Many many thanks Balkrishnan ji, many many thanks Hanumant Rao ji, that you have opened your heart and you've given us everything. आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपको खूब खूब मंगल कामनाएं। हम सबका सौभाग्य है कि हमारे बीच में परम श्रद्धेय बालकृष्ण जी उपस्थित हैं और हमारे प्रमुख कार्यकर्ता दक्षिण के आए हुए हैं। मैं उनसे प्रार्थना करता हूं कि
कि वो हम सबको आशीर्वाद देने की कृपा करें। डॉक्टर प्रणव पांड्या जी, गायत्री परिवार के सभी सदस्यों, भाई बहनों, आप सबको विवेकानंद केंद्र की ओर से मेरा हार्दिक प्रणाम। मुझे बहुत, मैं कह सकता हूँ ये परम आनंद की बात है, क्योंकि कन्याकुमारी में आने वाले जनवरी 28, 29, 30 तीन दिन अश्वमेध यज्ञ होने वाला है और गायत्री परिवार के सदस्य यहाँ इस कन्याकुमारी में पिछले 2-3 महीने से इसके लिए बहुत परिश्रम कर रहे हैं। कन्याकुमारी एक शक्तिपीठ है, शायद आप जानते होंगे, क्योंकि यहाँ माँ पार्वती कुमारी के रूप में तपस्या कर रही है। ऐसा कहते हैं कि माँ पार्वती ने ये शिला के ऊपर तपस्या की, एक पैर में खड़े होकर। इसलिए आप अभी भी जाने से वहाँ देख सकते हैं माँ पार्वती का वहाँ चरण चिन्ह है। इसलिए पिछले हजारों सालों से पूरे भारत और विश्व से भी लोग यहाँ आते रहते हैं। और कन्याकुमारी तो आप तो जानते हैं कि ये हमारे भारत के अंतिम छोर है। और यहाँ जो मंदिर है, ये जो मंदिर है माँ पार्वती का, ये बहुत पुरानी है। भगवान शंकराचार्य जी ने, आदि शंकराचार्य जी ने यहाँ आए, खुद यहाँ आकर पूजा की है इस मंदिर में। और ऐसा कहते हैं कि पूरे देश के जो शक्ति है वो यहाँ से निकलती है। ये मार्वत पार्वती का जो उन्होंने तपस्या किया, उसका वो शक्ति है, ये कन्याकुमारी से निकलती है पूरे भारत हिमालय तक। तो इसलिए स्वामी विवेकानंद जी भी यहाँ है। स्वामी विवेकानंद जी पूरे भारत में 2.5 साल भ्रमण करके, भारत में उस समय क्या क्या हो रहा था, भारत एक गुलाम देश था, ये सब देख के उन्होंने कन्याकुमारी आए। उनका मन में इतना पीड़ा था क्योंकि अंग्रेजियों का देश चल रहा था। उन्होंने ऐसा वर्णन किया है उस समय हमारे भारत कैसे रहा है, उन्होंने वो अपने साहित्य में लिखा है, द पीपल ऑफ इंडिया आर लिविंग लाइक वर्म्स इन गटर वाटर। ऐसा उनका कंडीशन था देश हमारे देशवासियों को। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ? देखिए उस समय स्वामी विवेकानंद जी का वो बहुत छोटा उम्र भी क्या करीब 30 भी नहीं हुआ। एक युवा का मन में विचार आ रहा है, मैं इस देश के लिए क्या कर सकता हूं। वो कोसते रहे, उनका मन में मालूम नहीं हुआ कैसे, उनका कोई आंसर नहीं मिला। फिर कन्याकुमारी माता जी के मंदिर में गए, प्रार्थना किया और उसके बाद शिला के ऊपर गए। उनको लगा कि ये शिला के ऊपर जाकर मुझे बैठना है, थोड़ा चिंतन करेंगे। और वहाँ आकर देखा कि माँ पार्वती का चरण है, चरण चिन्ह है। और वहाँ जाकर बैठ गए और उत्तर की ओर देखते रहे थे। पूरे हमारे भारत इतना विशाल है, अखंड भारत उस समय का। तो वहाँ जाकर उन्होंने ऐसे बैठे थे, वो ध्यान में लीन हो गए। 3 दिन 3 रात पानी नहीं है, खाना नहीं है, कुछ नहीं है। उस शिला के ऊपर एक युवा सन्यासी बैठे थे 3 दिन 3 रात, आप सोच भी नहीं सकते।
और तीन दिन तीन रात वहां बैठने के बाद स्वामी जी को, स्वामी जी सोचा ये भारत का क्या हो गया, इसका पतन का कारण क्या है, ये खोजने के लिए स्वामी जी वहां ध्यान किए। तो उसके बाद स्वामी जी ने, उन्होंने बता रहे थे मुझे जब तक यहां से इसके लिए एक उत्तर नहीं मिला मैं यहां से नहीं जाऊंगा। और तीन दिन के बाद स्वामी जी को उसका उत्तर मिला, भारत का पतन का कारण यह था कि भारतवासी संगठित नहीं है, हमारे हिंदू भाई बहन ये संगठित नहीं है। और स्वामी जी कहते हैं मेरा जीवन यहां से जाने के बाद मेरा पूरा जीवन भारतवासियों को संगठित करने के लिए मैं करूंगा, और भारतवासी को जो आध्यात्म शक्ति है इसको प्रकटित करने के लिए, भागर प्रकटित करने के लिए मैं काम करूंगा। उन्होंने बहुत अच्छी तरह बताया, सिटिंग एट द लास्ट बीट ऑफ द इंडियन सॉइल आई हिट अपॉन ए प्लान, मैंने एक योजना बनाया, इस शिला के ऊपर बैठकर मैंने एक योजना बनाया, वो योजना क्या है, माई प्लान इज टू ऑर्गेनाइज द हिंदूज एंड अवेकन देयर डॉर्मेंट स्पिरिट, जो अंतरात्मा है, ईश्वर शक्ति है, इस ईश्वर शक्ति को जगाना है संगठित करके, ये यही है। और इसके बाद स्वामी विवेकानंद जी ने जो भी किया ये लोगों को जोड़ना, संगठित करना, और उनके अंदर के जो चेतना है इसको बाहर प्रकट करना। उसके बाद उन्होंने क्या काम किया, देखिए पाश्चात्य गए, उसके बाद वहां से आने के बाद हमारे स्वतंत्र समर के लिए, संग्राम के लिए उन्होंने नींव डाला। जब उनका जो भाषण चल रहा था वहां, जब पाश्चात्य के आने के बाद 1897 जनवरी में, जनवरी फरवरी में उनका चेन्नई में रहे थे 10 दिन, सो वहाँ युवाओं के, युवाओं के लिए उन्होंने भाषण दे रहे थे, तो उन्होंने कहा हम भारतवासी 36 करोड़ ऑफ पीपल, करोड़ ऑफ गॉड्स एंड गॉडेसेस, हम रोज उनका पूजा करते रहते हैं फिर भी हमारा देश गुलाम है। तो स्वामी जी ने कहा आने वाले 50 साल के लिए ये देवी देवताओं को थोड़ा भाजू में रखो और एक ही देवता को पूजा करो, वो देवता कौन है, भारत माता को, इस भारत माता को पूजा करो, इस भारत माता के उत्थान के लिए काम करो, ये स्वामी जी का था। उन्होंने कहा अपने पूरे जीवन राष्ट्र के लिए देना है, राष्ट्राय स्वाहा इदम राष्ट्राय इदम न मम, ये शरीर है, ये मन है, बुद्धि है, ये मेरे लिए नहीं है, हमारे स्वार्थ के लिए नहीं है, ये हमारे देश के लिए है। ऐसे उन्होंने एक कॉल दिया है, रोजिंग कॉल, रोजिंग कॉल टू द हिंदू नेशन, ये स्वामी जी का शब्द है, स्वामी जी खुद ऐसे उपयोग किया। और उसके बाद देखिए पूरे भारत में क्या हुआ, 50 साल में भारत स्वतंत्र हो गए। ये स्वामी विवेकानंद जी ने हमें, हम कहते हैं हाँ बाकी कितने लोग स्वतंत्र के लिए काम किए, देश के स्वतंत्र के लिए, स्वामी विवेकानंद जी ने उसका द लिट द फ्रीडम मूवमेंट, उन्होंने इसको फ्रीडम मूवमेंट ने आग जलाया। इसलिए स्वामी विवेकानंद जी के जन्म शताब्दी के अवसर विवेकानंद शिला स्मारक बनाया कन्याकुमारी, जहां उन्होंने तीन दिन तीन रात ध्यान किए थे। और एकनाथ जी रानड़े जो उन्होंने इसका सूत्रधार है, उन्होंने ये बनाया, ये एक काम बहुत मुश्किल था, उन्होंने संगठित करके लोगों को संगठित, जो काम स्वामी विवेकानंद जी ने किया वही एकनाथ जी रानड़े भी किया, पूरे भारतवासियों से एक एक रुपया लिया, एक एक रुपया बना लेके दान, एक एक रुपया दान लेके ये विवेकानंद शिला स्मारक बनाया।
उस समय 1970 में इसका सितंबर 2 तारीख का इसका इनॉग्रेशन हो चुका। पूर्व राष्ट्रपति बीबी गिरी आए थे, उसमें इसका ये किया, उद्घाटन किया। और एकनाथ जी ने उसके बाद चुप नहीं बैठा, उनको लगा कि ये तो पत्थर में है, ये जो स्मारक है ये पत्थर में बनाया है, तो असली स्मारक क्या है? स्वामी विवेकानंद जी को जो आदर्शों को लोगों को पहुंचाना है, यही असली स्मारक। सब भारत के सभी युवा युवतियों को स्वामी विवेकानंद जी के आदर्शों को देना, इसलिए विवेकानंद केंद्र का काम शुरू किया एकनाथ जी ने। और एकनाथ जी ने, उनको लगा कि हमारे भारत में जितने भी पिछड़े हुआ इलाका है, बहुत घनी जंगल है, पहाड़ है, वहाँ के लोग एक्सप्लॉइटेड है, उनको कोई देखने वाला नहीं है, ऐसे जगह चुना है उत्तर पूर्वांचल क्षेत्र, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, जितने भी है, अंडमान, ऐसे जैसे जगह में काम शुरू किया हम लोगों ने। आज विवेकानंद केंद्र का काम पूरे भारत में चल रहा है। ये विवेकानंद पुरम है कन्याकुमारी में, ये हमारे मुख्यालय है, यहां से बाकी सब कार्यक्रम चलते हैं। इसके लिए हम जीवन प्रति जो युवक है युवतियां हैं, अपने जीवन समाज के लिए, धर्म के लिए, हमारे संस्कार के, संस्कृति के लिए, देश के लिए काम करने के लिए करें, उनके उनको चयन करके उनको हम भेजते हैं। विवेकानंद केंद्र इज ए काडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन। इसलिए हम कहते हैं कि परिवार, परिवार का अर्थ तो आप लोग जानते हैं कि हम क्यों परिवार कहते हैं। परिवार में सब लोग संगठित रहते हैं, अंग्रेजी में हम कहते हैं ना, ईच फॉर ऑल, ऑल फॉर ईच। परिवार में सब लोग मिलकर रहते हैं, इसको संगठन कहते हैं, परिवार कहते हैं। इसके लिए इसमें कोई स्वार्थता नहीं होता है, निस्वार्थ भाव से काम कर। अभी देखिए गायत्री परिवार का काम कितना बढ़ रहा है, पूरे देश में, विदेश में चल रही है। इट इज एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। कहीं भी जाइए, कोई भी गांव, जब गांव में जाइए आप, वहां देखेंगे गायत्री परिवार का। मैं स्वयं देखा हूं, ऐसे तो मैं पूरे आसाम, अरुणाचल प्रदेश, सभी जगह में गायत्री परिवार के जो कार्यकर्ता हैं उनके साथ मेरा अच्छा संपर्क है। और अब जब ही स्वामी विवेकानंद जी के सार्धशती 150th एनिवर्सरी का अभी किया था 2 साल पहले, हमने पूरे गायत्री परिवार के लोगों से भी संपर्क करके उनसे भी जोड़ के काम किया। इसलिए विवेकानंद केंद्र और गायत्री परिवार का साथ मिलकर काम करना ये बहुत आज का नहीं है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब को अच्छी तरह जानते हैं। डॉक्टर साहब को हमने गुवाहाटी भी लेके गए कार्यक्रम के लिए। डॉक्टर साहब यहाँ भी कन्याकुमारी आए, 10-12 साल पहले यहाँ शिविर हुआ उसमें आए थे। जब एकनाथ जी स्वामी जी के जो ये हुआ था जन्म शताब्दी के सार्धशती समय, वहाँ दिल्ली में श्री फोर्ट में कार्यक्रम हुआ था, उसमें भी डॉक्टर साहब आए थे। इसलिए विवेकानंद केंद्र और गायत्री परिवार का जो मिलके काम करना ये आज का नहीं है, बहुत साल से चल रहा है और ये चलते रहेगा। देश के हित के लिए ये होना ही चाहिए, संगठन, सब संगठन मिलके काम करना चाहिए, तो क्या है, काम आसान होता है और हम हमारे जो उद्देश्य है उसके ओर चलेंगे। इसलिए अभी आप आने वाले जनवरी में यहाँ ये करने वाले हैं, यज्ञ करने वाले हैं, इसको हम अच्छी तरह करेंगे। आपके लिए जो भी सहायता चाहिए, यहाँ हमारे विवेकानंद केंद्र आपके साथ है। इसके लिए उस समय मैं तो रहूँगा, यहाँ मैं स्वयं रहूँगा और हमारे कार्यकर्ताओं भी रहेंगे,
तो इन इस ऐसे कार्यक्रम को हम करना चाहिए। पूरे देश में एक गायत्री मंत्र का एक गायत्री हवन, जब गायत्री हवन करते हैं ना, हवन करते समय वो हवन से जो धुआं उठ रहे हैं ना, ये धुआं पूरे ये यहाँ से उत्तर की ओर चलते समय यहाँ जितने भी दूषित हवा है उसका शुद्धिकरण करेंगे। इसके लिए गायत्री हवन करना बहुत जरूरी है। और दूसरा है, जब गायत्री हवन करते समय सभी कार्यकर्ता जो भी हो सब निस्वार्थ भाव से करना चाहिए, कोई स्वार्थता नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने बताया, हम जो भी हवन करते समय हमको लगना चाहिए मैं इसके लिए संविदा हूं। ये गायत्री यज्ञ में लिए जो भी संविदा डालते हैं, द्रव्य डालते हैं, यजमान बैठे हैं और द्रव्य डालते हैं, स्वाहा बोल के आप गायत्री मंत्र स्वाहा बोल के आप डालते हैं, द्रव्य डालते हैं, हम सब पूरे भारत के लिए, ये पूरे भारत है ना, एक बहुत बड़ा यज्ञ कुंड है और इस यज्ञ कुंड में हमको संविदा द्रव्य होना चाहिए। हम इसमें अपने आप को डाल देंगे किसी लिए, सेवा के लिए, भारत माँ की सेवा के लिए, हमारे भारत वासियों की सेवा के लिए। स्वामी विवेकानंद जी हमेशा कहते थे हमारा जीवन का उद्देश्य है यही कि त्याग और सेवा। इसलिए आज गायत्री परिवार के इतने कार्यकर्ता पूरा देश में घूम रहे हैं, एक इसलिए गायत्री परिवार इसके लिए कि ये त्याग और सेवा भाव फैलाने के लिए। तो हमें बहुत आश्चर्य है कि पूरे विश्व में जो यहाँ के जो ये महायज्ञ होने वाला है, ये पूरे विश्व के लिए बहुत अच्छा होगा। विश्व के आज देखिए क्या विश्व में क्या चल रहा है, हम एक ही देश है पूरे देश विश्व में, जो भारत है वो पूरे विश्व के लिए प्रार्थना कर रहा है, बाकी कोई देश नहीं है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, ये सिर्फ भारत के भारतवासी हिंदू लोग कहेंगे, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्, ये सिर्फ हम कहते हैं पूरे विश्व के लिए, विश्व शांति के लिए, और कोई नहीं है। इसलिए ऐसे महायज्ञ पूरे देश में होना चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा लोगों को जोड़ना चाहिए, हम लोगों का काम आगे बढ़ना चाहिए, नए नए युवक हमारे साथ जोड़ना चाहिए और हमारे भारत माता विश्वगुरु होना चाहिए। इसलिए मैं आप सबसे मेरा प्रार्थना करता हूँ, जो भी काम करेंगे हम मिलके करेंगे और देश के हित के लिए। नमस्कार। 75 महापुरुषण जप यज्ञ के साथ चल रहा है, पूरे देश के कार्यकर्ता जप कर रहे हैं, बड़े महापुरुषण हो रहे हैं, 24-24 लाख के पुरुषण होते हैं, तो 75 महापुरुषण हो रहे हैं इस यज्ञ के सफलता के लिए, और सारे देश के वो साधक इस यज्ञ में यहाँ भाग लेने आएंगे। अभी श्रद्धेय डॉक्टर साहब आदरणीय बालकृष्ण जी का सम्मान करेंगे। जल्दी से आदरणीय सबको बड़ी प्रेरणा देते हैं।